ये मछली पकड़ने के लिए है। वाह, ये कौन सा है? ये क्या है? क्या है ये? स्नेक है? वाह, नकली सा स्नेक है। वाह, डायनासोर प्यारा प्यारा है। ये क्या है प्रेम? दिखाओ, ऊपर दिखा ना, हमें नहीं नजर आ रहे आप क्या क्या दिखाना चाह रहे हो हमें। वाह, ये गाय का बच्चा, ये जीबी, ये क्या है? ये सिल्वर मैन आ गया दोस्तों, ये देखो। ये ज़ेब्रा दिखाओ मुझे, और दिखाओ। हाँ वाह, रोहान को भी दिखाओ भाई, नीचे करो, दिखाओ कौन क्या क्या तुम्हारे हाथ में है। ये क्या है? चलो दिखाओ और क्या कुछ है, दिखा दो और उठाओ। टाइगर, मुझे दो। टाइगर है, हाँ दे दो मुझे। और निकालो, भैंस आ गई जी, और दिखाओ। और है हमारे पास ये बूम बूम, देखो ये खरगोश, जिराफ, घोड़े का काम देखो दोस्तों। दोस्तों घोड़ा घोड़ा वाह, दोस्तों बतख, ये क्या है? चलो और निकालो। ये क्या कर है? रहा हूँ स्विमिंग पूल में, बचाओ क्या है ये? इब्राहिम। वाह, डायनासोर, दोस्तों ये देखे, वाह परिंदा है ये तो, इसके लिए आ गई। मेंढक है, चलो और दिखाओ क्या कुछ है, क्या कुछ है आपके पास। वाह, उड़ने वाला नो, शेर, शेर आ गया। वाह, ये डायनासोर, और क्या है, जो और दिखाओ। जो ये क्या है? वाह, प्यारा सा है ये तो परिंदा। आराम आराम से दिखाओ, हमें पता भी चले क्या कुछ है आपके पास। रैबिट, रैबिट, वाह, और क्या कुछ है क्या देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये घोड़ा है, घोड़ा। और क्या है? बस और दिखाओ। ये डंकी आ गया दोस्तों, ये कुत्ता है, ये रेस्क्यूड हो गया ये वाला तो। और क्या है? सारे घुस गए हो, सारे घुस गए हो, कुछ मिला आपको? ताजी आपके पीछे भी वाला है। कुछ मिला? बाय बाय दोस्तों। बाय बाय।